गाइस अगर चाय में शक्कर ना हो तो सीटी लगती है। वैसे ही दोस्तों अगर वीडियो में साउंड इफेक्ट्स ना हो तो वीडियो बिल्कुल फीकी लगती है। क्या बात है सर, क्या बात है सर। गाइस अगर आप ये नहीं चाहते व्यूअर्स तुम्हारे वीडियो छोड़ के चले जाए तो आज ही से अपने वीडियोस में साउंड इफेक्ट्स यूज करना शुरू कर दो। वीडियो स्टार्ट के 30 सेकंड में व्यूअर सोच लेता है तुम्हारे वीडियो को देखना है या नहीं। अगर तुमने वीडियोस में साउंड इफेक्ट्स का यूज नहीं किया है तो व्यूअर बोर हो जाएगा, तुम्हारे वीडियो छोड़ के चले जाएगा और दूसरे वीडियो देख लेगा। इस वीडियो में गाइस मैं तुमको प्रोवाइड करने वाला हूँ 150 प्लस प्रीमियम क्वालिटी के साउंड इफेक्ट जो तुम अपनी वीडियोस में यूज कर सकते हो और अपनी बोरिंग से वीडियो को इंटरेस्टिंग बना सकते हो। उस साउंड इफेक्ट मैं आपको यहाँ पर प्ले करके बता देता हूँ, बाकी सारे साउंड इफेक्ट्स के लिंक मैं आपको दे दूंगा तो आप डाउनलोड कर लेना। गाइस यहाँ पर तो मैंने कुछ ही साउंड इफेक्ट्स प्ले करके आपको बताया है, लेकिन 150 प्लस साउंड इफेक्ट्स तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। सिंपली वीडियो के डिस्क्रिप्शन दी गई लिंक पे क्लिक करो, टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, वहाँ पर मैंने जिप फाइल दी है, सिंपली उसे एक्सट्रैक्ट कर लेना और 150 प्लस साउंड इफेक्ट्स तुम्हारी गैलरी में सेव हो जाएंगे। जब नेक्स्ट टाइम वीडियो एडिट करो तो इन साउंड इफेक्ट्स का यूज करो, वीडियो को एंगेजिंग बनाओ, इंटरेस्टिंग बनाओ। गाइस अगर आपको ये नहीं पता है कि साउंड इफेक्ट कैसे यूज करें, कहाँ पर लगाना सही रहेगा, मैं तुमको रिकमेंड करूंगा कि एक बार तुम यूट्यूब पे वीडियो जरूर देख लेना, तुम साउंड इफेक्ट्स यूज करना सीख जाओगे। और मैंने तुमको जो साउंड इफेक्ट्स दिए उन्हें प्ले करके देखो कैसे हैं और कमेंट करके जरूर बताना ये साउंड इफेक्ट्स आपको कैसे लगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।